और आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको लगातार हिचकी आ रही हो और पानी पीने के बाद भी हिचकी ना रुक रही हो, तो कुछ घरेलू आसान से उपाय अपनाकर आप इससे निजात पा सकते हैं। हिचकी आने का कोई रीजन अब तक पता नहीं चल सका है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि कभी-कभी डायफ्राम की मसल्स के अचानक श्रिंक हो जाने पर हिचकी की कंडीशन बन जाती है। तो चलिए जानते हैं कि हिचकी आने पर कौन से उपाय किए जा सकते हैं। एक लंबी सांस ले और उसे कुछ सेकंड के लिए रोक के रखें। जब कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स में भर जाएगी और डायफ्राम उसे निकालेगा तो हिचकी अपने आप बंद हो जाएगी। हिचकी आने पर तुरंत एक चम्मच चीनी का सेवन करें। इससे थोड़ी ही देर में हिचकी बंद हो जाएगी। हिचकी आने पर एक चम्मच नींबू के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर चाटे। इससे हिचकी बंद हो जाएगी। कई बार तीखी चीजें खाने से और खाना जल्दी जल्दी खाने से भी हिचकी आने लगती है, इसलिए खाना धीरे धीरे और चबा चबा कर खाएं। जब भी आपको हिचकी की प्रॉब्लम हो तो एक चम्मच चॉकलेट पाउडर खाएं। इससे हिचकी थोड़ी ही देर में ठीक हो जाएगी। थोड़े से नमक को पानी में मिलाकर 1-2 घूंट पिए। इससे हिचकी में तुरंत आराम मिलता है। 3 काली मिर्च और थोड़ी सी चीनी या मिश्री का एक टुकड़ा मुंह में रख के चबाएं और इसका रस चूसते रहे। आप चाहे तो 1 घूंट पानी भी पी सकते हैं। इससे हिचकी तुरंत बंद हो जाएगी। हिचकी आने पर 1 चम्मच पीनट बटर या एक टमाटर को दांतों से काटकर खाएं। इससे हिचकी तुरंत बंद हो जाएगी। अगर हिचकी बंद ना हो रही हो तो ये आपके लिए खतरनाक साबित हो सकती है। इससे छुटकारा पाने के लिए शक्कर को पुदीने के पत्तों के साथ चबाकर खाएं। हिचकी आने पर आंवले के रस या आंवले को मिश्री के साथ मिलाकर खाने से हिचकी में आराम मिलता है। ईयर लॉब्स के बीच कई ऐसे प्रेशर पॉइंट्स होते हैं जो आपके प्रजनन अंगों को हेल्दी बनाए रखने में मदद करते हैं। कान छिदवाने से पुरुषों के टेस्टिकल्स और सीमेन को प्रिजर्व करने में फायदा मिलता है। ऋषि सुश्रुत के अनुसार कान के निचले हिस्से में एक ऐसा पॉइंट होता है जो दिमाग के दाएं और बाएं हिस्से से कनेक्ट होता है। जब इस हिस्से पर छेद किया जाता है तो ये दिमाग को एक्टिव बनाता है। एक्यूपंक्चर के अनुसार कान के निचले हिस्से में एक सेंट्रल पॉइंट होता है जहां से आंखों की नसें पास होती है। इस पॉइंट को दबाने से आंखों की रोशनी में सुधार होता है। जिस जगह पर कान छेदे जाते हैं वहां पे भूख लगने का पॉइंट होता है, जिस पर अगर छेद किया जाए तो डाइजेशन ठीक रहता है और फैट बढ़ने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। एक्यूपंक्चर के अनुसार जब हम कान छिदवाते हैं तो सेंट्रल पॉइंट पे दबाव पड़ने से ओसीडी, एंजाइटी और मेंटल डिजीज को दूर करने में मदद मिलती है। पुराने समय में गुरुकुल जाने से पहले बच्चे की मेधा शक्ति बढ़ाने और उसे अच्छी शिक्षा दिलवाने के लिए उसके कान छिदवाने की प्रथा थी। ऐसा इसलिए करते थे ताकि कान छिदवाने से ब्रेन की शक्ति बढ़ती है, जिससे कंसंट्रेशन बढ़ाने में मदद मिलती है। तभी तो भारत में बच्चा पैदा होते ही 8 महीने के अंदर उसके कान छिदवा दिए जाते हैं। साइंटिफिकली ये भी माना जाता है कि कान छिदवाने से पैरालिसिस यानी लकवा से भी बचा जा सकता है। भरपूर मात्रा में पानी पीने से शरीर में मौजूद टॉक्सिन्स
यूरिन और पसीने द्वारा शरीर के बाहर निकल जाते हैं। सुबह के समय खाली पेट पानी पीने से शरीर की सफाई अच्छे से होती है। सुबह उठकर खाली पेट पानी पीने से पेट की कई प्रॉब्लम्स खत्म हो जाती है। इससे कब्ज में राहत मिलती है, जिससे पेट पूरी तरह से साफ होता है और भूख भी खुलती है। सुबह खाली पेट और दिन भर में ढेर सारा पानी पीने से स्ट्रेस नहीं होता और मेंटल प्रॉब्लम्स भी ठीक हो जाती हैं। जब आप सोकर उठते हैं तब आपका दिमाग शांत होता है। ऐसे समय में जब आप पानी पीते हैं तो दिमाग को ऑक्सीजन मिलती है, जिससे दिमाग फ्रेश और एक्टिव रहता है। सुबह के वक्त ठंडा पानी पीने से आपका मेटाबॉलिज्म 24% तक बढ़ता है, जिससे आपका वजन आसानी से कम हो जाता है। वहीं अगर आप गर्म पानी पीते हैं तो ये आपके एक्स्ट्रा फैट को घटाता है और इससे भी आपका वजन कम होने में मदद मिलती है। सुबह खाली पेट पिया जाने वाला पानी रात भर शरीर में बनने वाले टॉक्सिन्स को एक ही बार में पेशाब के जरिए शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। साथ ही समय समय पर पानी पीते रहने से पेशाब में जलन, यूरिन इन्फेक्शन और अन्य समस्याएं भी समाप्त हो जाती है। सुबह खाली पेट पानी पीने से शरीर के सेल्स को ऑक्सीजन मिलती है और वे एक्टिव रहते हैं, जिससे स्किन हेल्दी और ग्लोइंग दिखाई देती है। इसके साथ ही पसीने द्वारा शरीर से टॉक्सिन्स बाहर निकलने से स्किन अंदर से साफ रहती है और उसमें मॉइस्चर भी बना रहता है। खाली पेट पानी पीने से दिन की शुरुआत से ही आपका बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल में रहता है, जिससे आपको छोटी मोटी बीमारियां नहीं लगती। पानी शरीर में अनवांटेड एलिमेंट्स को रहने नहीं देता और शरीर के सभी पार्ट्स को हेल्दी बनाए रखता है, जिससे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है। पानी ब्लड में हार्मफुल एलिमेंट्स को घुलने नहीं देता और उसके प्यूरिफिकेशन में भी हेल्प करता है, जिससे नए सेल्स और मसल बनने की प्रोसेस तेज हो जाती है। स्मूथली वॉक करने के लिए हमारे शरीर में मॉइस्चर का होना बहुत जरूरी होता है। पानी पीने से हमारे शरीर का मॉइस्चर मेंटेन रहता है। मूली के ताजे हरे पत्तों को पीसकर उसका रस निकाल लें, फिर छानकर इसे पी जाए। इससे मरीज की आंतें साफ होती है, लीवर की कमजोरी दूर होती है और साथ ही भूख भी लगती है। जॉन्डिस के घरेलू उपचार में प्याज का प्रयोग बहुत अच्छा होता है। प्याज को छीलकर बारीक काट लें, फिर उसमें नींबू का रस, पीसी हुई काली मिर्च और काला नमक मिलाकर हर रोज सुबह और शाम इसका सेवन करें। पीलिया के रोगी को साफ और ताज़ा गन्ने का रस पीना चाहिए। गन्ने का रस पीने से पीलिया जल्दी ठीक होने में मदद मिलती है। रात को सोने से पहले चने की दाल भिगोकर रखें। सुबह इसमें से पानी निकालकर गुड़ मिलाकर इसे खाएं। कुछ दिनों तक लगातार ऐसे करने से पीलिया में आराम मिलता है। पीलिया के इलाज में नींबू का रस बहुत फायदा करता है। पीलिया से ग्रसित व्यक्ति को दिन में 2 से 3 बार 15 से 20 ml नींबू का रस पीना चाहिए। 250 ग्राम दही और 10 ग्राम फुलाई हुई फिटकरी को मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। दही और छाछ का इस्तेमाल ज्यादा करें और रोटी का सेवन कम करें। गोभी और गाजर का जूस निकाल लें। इसे बराबर मात्रा में 1 ग्लास में डालकर रोगी को पिलाएं। ऐसा कुछ दिनों तक करने से पीलिया ठीक हो जाता है। लहसुन की 3 से 4 कलियां पीसकर दूध में मिलाकर पीने से ये बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है और लीवर भी मजबूत होता है। सुबह खाली पेट 1 गिलास टमाटर के जूस में थोड़ी सी काली मिर्च और नमक मिलाकर पीने से पीलिया में चमत्कारी फायदा मिलता है। तो ये थे कुछ घरेलू नुस्खे पीलिया के उपचार के लिए। तिल के तेल से नाक की मालिश करें। ये साइनस की वजह से होने वाले सिरदर्द में राहत दिलाता है। उबलते हुए पानी में पुदीने या नीलगिरी के तेल की कुछ बूंदें डालें और भाप लें। ये साइनस से होने वाले सिरदर्द को खत्म कर देता है। आधा कप प्याज के रस में 1 चम्मच शहद मिलाकर सेवन करें, इससे आपको फायदा मिलेगा। चाय उबालते समय मेथी के कुछ दाने चाय में डालें। नियमित रूप से मेथी की चाय पीने से
साइनस से होने वाली समस्या में राहत मिलती है। आप चाहे तो अदरक वाली चाय भी पी सकते हैं। शरीर में पानी की कमी से भी साइनस की परेशानी होती है, इसलिए पानी भरपूर मात्रा में पिए। गर्म पानी में भीगे हुए कपड़े को अपने सिर और चेहरे पे रखें। ये साइनस से होने वाले सिर दर्द में राहत देगा और बलगम को भी खत्म कर देगा। अदरक का एक टुकड़ा लें और उसे चबाएं। अदरक आपके नेजल कैविटी को डिकंजेस्ट करता है और साइनस के हेडेक को भी कम करता है। तुलसी के पत्तों को पीसकर इसमें थोड़ी सूखी अदरक और थोड़ा सा लौंग का पाउडर मिलाकर इसे अपने माथे पे लगा लें। इससे आपको फायदा मिलेगा। गाजर के रस में औषधीय गुण होते हैं जो साइनस के इलाज में बहुत लाभ पहुंचाते हैं। आप एक गिलास गाजर का रस अलग से या चुकंदर, खीरे या पालक के साथ भी खा सकते हैं। धूम्रपान, हेयर स्प्रे और अन्य धुआं छोड़ने वाले प्रोडक्ट इस समस्या को बढ़ा सकते हैं। इसमें सिगरेट को सबसे बड़ा खतरा माना जाता है। साइनस के मरीजों को धूल से काफी परेशानी हो सकती है, इसलिए अपने घर का वातावरण साफ रखें। प्याज और लहसुन की तरह तीखे पदार्थ भी साइनस के इलाज में बहुत फायदा पहुंचाते हैं। ये घरेलू उपाय और कुछ सावधानियां आपको साइनस की परेशानी से बचाकर रख सकते हैं। इसी तरह के और देसी नुस्खे जानने के लिए हमारे चैनल इमाम दस्ता को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। इमाम दस्ता चैनल का मकसद है बड़ी से बड़ी बीमारी को दूर भगाना और छोटी से छोटी बीमारी को पास न आने देना। थैंक यू।